प्रतीक्षा's किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे हरे मटर की पूरियाँ। उसके लिए हमें चाहिए 1 कटोरी गेहूं का आटा, 2 टेबलस्पून बारीक सूजी। यहाँ मैंने मटर और 2 हरी मिर्च की पेस्ट कर ली है, आधा कटोरी, आधा टेबलस्पून ऑयल, 1/4 टीस्पून हल्दी, हरा धनिया, हाफ टी स्पून तिल, 1/4 टीस्पून अजवाइन, 1 टीस्पून नमक। यहाँ मैंने एक कटोरी ली है, इसमें मैं 1 कटोरी गेहूं का आटा डालूंगी। इसमें मैं अब मटर और हरी मिर्च की पेस्ट डालूंगी, हाफ कटोरी, 2 टेबलस्पून बारीक सूजी, हाफ टी स्पून तिल, 1/4 टीस्पून अजवाइन, 1/4 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून ऑयल और हरा धनिया। अब इसे हम गूंद लेंगे आटे को। इस आटे को हमें थोड़ा सख्त ही गूंदना है, हमें लगेगा तो इसमें हम थोड़ा पानी ऐड करेंगे। इसमें हम थोड़ा पानी ऐड करेंगे। यहाँ मैंने आटा गूंद लिया है। अब इसे हम 20 से 25 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। आटा हमारा रेडी है गूंद के। इसे एक बार मैं मसल लूंगी। अब हम इसकी लोई बना लेंगे। अब इसे हम कट कर लेंगे। इस तरह से इसे इक्वली हम कट कर लेंगे। अब इसकी हम पेड़े जैसे छोटी छोटी लोइयां बना लेंगे। इस तरह से मैं सारी लोइयां बना लूंगी। यहाँ मैंने सारी लोइयां बना ली है। अब इसे हम बेलेंगे। अब हम पूरियों को बेल लेंगे। थोड़ा तेल लगा लेंगे। इसे अब हम एक प्लेट में रखेंगे। इसी तरह मैं दूसरी पूरी भी बेल लूंगी। यहाँ मैंने सारी पूरियां बेल ली है। अब इसे हम तलेंगे। तेल हमारा गरम हो चुका है। मैं यहाँ एक पूरियां तलूंगी इस तरह से। इसे अब मैं एक प्लेट में निकालूंगी। आप एक साथ भी तल सकते हैं इसे। मैं एक एक करके तल रही हूँ।
पूरियाँ हमारी तैयार है। अब इसे मैं सर्व करूँगी। तैयार है हमारे हरे मटर की पूरियाँ। आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए।